अस्सलाम वालेकुम। ये हमारा जेट प्लांट का पौधा है और आज तारीख़ है 26 जुलाई 2026। आज हम इसकी कटिंग काट रहे हैं भुंज़ई बनाने के लिए। और ये हमारी कटिंग है जो कि हमने 3 से 4 इंच की रखी है। अब हम इसे आज इंशाअल्लाह ताला छोटे कपों में 4 इंची का जो कप होता है उसके अंदर इसको ट्रांसप्लांट करेंगे और ये आने वाले अगस्त के महीने में जड़ें वगैरह इसकी आ जाएंगी और ये पौधा भुंज़ई के लिए रेडी